हेलो फ्रेंड्स आपका मम्मी इस किचन में स्वागत है आज हम आपके लिए ओल फ्री छोले की रेसिपी लेकर आए हैं जो बहुत ही सिंपल रेसिपी है पर टेस्ट में उसमें कोई कमी नहीं है तो आएए बना लेते हैं ये हमने दो कटोरी छोले ले लिए हैं जिनको की 6-7 गंटे पानी में भीगो कर रब दिया था अब इनको बॉइल कर लेते हैं बॉइल करते समय इसमें तेज पत्ता की 3-4 पत्ते डाल देंगे इसी के साथ हम डाल लेंगे सिर्फ एक पिंच अजवाइन इससे ज्यादा नहीं डालेंगे एक चमबश नमक डाल दिया हमने अब इनको बॉइल कर लेते हैं बहुत अच्छे से बॉइल करना इने ताकि ये ठीक से गल जाएं ये देखिए ये बॉइल करने के बाद बिल्कुल अच्छे से गल गए हैं अब इनको हम मैश कर लेंगे अब थोड़ा सा और चला कर एक बार और मैश कर लेते हैं अब इन सब को मिक्स कर लेंगे इसमें डालने के लिए हमें चाहिए तीन बड़े प्याज जोकी हमने पतले-पतले स्लाइसिज में काट लिये हैं प्याज इसमें ज्यादा ही रखेंगे दो टमाटर ले लिए मीडियम साइज के इनको भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है चार हरी मिर्च ले लिये हैं जिनको पतला लंबे स्लाइसिज में काट लेंगे इसी के साथ ले लेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ इंबले की हमने चटनी ले ली है साथ में पुदीना, धनिया और हरी मिर्च से ग्रीन चटनी तयार कर ली चाट मसाला दो टी स्पून, काली मिर्च पाउडर, नमक और लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे अब हम छोले में कटे हुए प्यास डाल देंगे साथ में डाल देंगे टमाटर, हरी मिर्च कटी हुई ये डाल देंगे हरा धनिया भी डाल दिया हमने लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए इसे के साथ हमने काली मिर्च पाउडर डाल दिया इसमें दो टी स्पून हमने डाल दिया चाट मसाला नमक डाल लेंगे इमली की चटनी बना ली हमने इसको भी डाल लेते हैं हरी चटनी डाल लेंगे इन सभी चीजों को आप इसमें जरूर डालें कोई भी चीज को स्किप ना करें अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इन सभी चीजों को 2-3 मिनट तक चमत से चलाते रहेंगे ताकि सारे मसाले और सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं अब इसको हमें बोल में रख लेंगे बहुत ही टेस्टी बनकर त्यार हुई है आईए इसको सर्व भी कर लेते हैं यह देखिए हमने इसको सर्व कर लिया इसका टेस्ट हमें तो बहुत ही पसंद आया आप भी इसको अपने घर पर बनाईए और मुझे कमेंट करकर बताएं तो उमीद है कि आपको भी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो एक नई रेसिपी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई फ्रेंड्स